हेलो हाय फ्रेंड्स, आप सभी को नमस्कार प्रणाम। हम जीके मास्टर आज आप सभी को खोल खाल के कस्टमर ने रख दिया था और ये ज़रा भी नहीं बढ़ रहा है, जल नहीं रहा है। इसको बना के XYZ देखिए, वीडियो देखिए, सीखिए। और किसी घर में कोई दिक्कत होती है तो आप घर पे बना सकते हैं। चलिए दिखाते हैं वीडियो के माध्यम से। आप सभी लोग वीडियो में लास्ट तक जुड़े रहें और चैनल को सब्सक्राइब करें, सपोर्ट करें। तो ऐसे के माध्यम से देखते हैं, वीडियो में लास्ट तक जुड़े रहिए आप लोग। ये रेगुलेटर है, जिसको मिक्सिंग ट्यूब कहते हैं। और इसको अच्छी तरह से साफ करें। साफ करेंगे।
इसको भी बोलेंगे।
फिर इसके ऊपर से इसको कट लेना। देखिए बन के कंप्लीट है और इसको बाहर पे दिखाते हैं। चूल्हा बनकर कंप्लीट है, देख सकते हैं आप लोग। इसी प्रकार से चूल्हा बनाया जाता है।